ये आपको नज़दीक से दिखाते हैं कितना पानी है। ये देखिए कैसे चल रहा है, पूरा पुल के नज़दीक आने ही वाला है और यहाँ पे इतना रस है क्या ही बताऊँ, लोग इकट्ठे हो गए। आप देखो नज़दीक से देखो आप, हमें इस साइड आ गई, इधर देखिए कितना पानी है। मैं पुल पे चल रही हूँ, तेज हुआ तो मैं भी जाऊँगी इसके साथ हैं। हाय राम, हे माता, जय माँ, मेरी बात वाली माँ, कृपा करना सब ठीक हो। अरे बाप रे, किनारी उधर हमारी टूटी गई है पूरी, देख लो। हाँ